तो स्नोरिंग का हार्मफुल इफेक्ट क्या होता है? जो मोस्ट कॉमनली अफेक्ट होता है वो होता है नाक के और मुंह के इस पूरे फेस के स्ट्रक्चर में चेंजेस आना शुरू हो जाते हैं। मुंह खुला रखता है बच्चा, हल्का हल्का इसकी सलाइवेशन या लार टपकता रहता है। मुंह खुला होने के साथ दांत भी थोड़े आगे की तरफ हो जाते हैं। फेशियल स्ट्रक्चर्स पूरा ये अलग से दिखने लगता है, जिसको हम एडेनॉइड फेशिस बोलते हैं। तो उसमें प्रॉब्लम शुरू हो जाती है। फर्स्ट और कॉमनली देखा जाता है कि बच्चे का फेस स्ट्रक्चर चेंज हो रहा है, डिफरेंट लगने लग गया है।